صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. مقصد زندگی اللہ کی زندگی اور مقصد حیات اللہ تعالیٰ کی جان. نہ ہم اپنی مرضی سے دنیا میں آئے اور نہ اپنی مرضی سے دنیا سے جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا تو آگے اور اللہ تعالیٰ حکم فرمائیں گے تو چلے جائیں گے. نہ آنے میں ہماری مرضی کا کوئی دخل نہ جانے میں ہماری مرضی کا کوئی دخل. عقل مندی کا تقاضا یہ ہے بیچ کی جو زندگی ہے وہ بھی ہم اللہ کی مرضی کے مطابق گزاریں. ایک روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے 18,000 مخلوق پیدا فرمائی. ان 18,000 مخلوق میں ایک مخلوق میں اور آپ بھی ہیں اور ہمیں اللہ پاک نے اشرف المخلوق بنایا. اور عجیب بات ہے 18,000 مخلوق میں ایک مخلوق بھی ایسی نہیں ہے جو بیکار پیدا ہوئی. اللہ پاک نے ہر مخلوق کے پیچھے ایک مقصد رکھا, یہاں تک کہ یہ سانپ اور بچھو اور کیڑے اور مکوڑے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بیکار پیدا نہیں کیے. تو ہر مخلوق کی پیدائش کے پیچھے اللہ کا ایک مقصد ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے دوسری مخلوق جس مقصد کے لیے بھی پیدا ہوئی, میں اور آپ کس مقصد کے لیے پیدا ہوئے؟ تو اللہ پاک نے مجھے اور آپ کے پیدا کرنے کا مقصد جو قرآن پاک میں بیان فرمایا وہ ہے اللہ کی محبت اور معرفت حاصل کرنا. اللہ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے ہم پیدا ہوئے. تو ہمارا اصل ہدف اور ٹاسک کیا ہے؟ اللہ کی معرفت و محبت حاصل کرنا, یہ ہے مقصد زندگی. اب اس کو پائیں کیسے؟ جب اللہ پاک نے یہ ہدف مقرر کر دیا کہ میری محبت و معرفت آپ کا مقصد زندگی ہے, اس مقصد زندگی تک پہنچے کیسے, اس ٹاسک کو کیسے پائیں؟ تو اس کے لیے اللہ رب العزت نے دو راستے بنائے. دو راستوں پر چل کر ان پر عمل کر کے بندہ اللہ کی محبت و معرفت حاصل کر سکتا ہے. ان میں سے ایک ہے اوامر کا راستہ اور ایک ہے نواہی کا راستہ. اوامر امر کی جمع ہے. اوامر کے معنی جن چیزوں کے اللہ نے کرنے کا حکم دیا ان کو کریں. اور دوسرا ہے نواہی کا راستہ کہ جن چیزوں سے اللہ پاک نے منع کیا ہے ان چیزوں کو نہ کریں. تو جو بندہ اوامر پر عمل کرے گا نواہی سے بچے گا وہ اس مقصد کو پہنچ جائے گا. لیکن اللہ کریم ہے, صرف اللہ پاک نے یہی نہیں فرمایا کہ اوامر پر عمل کر کے نواہی سے بچ کے آپ کو یہ مقصد پانا ہے, بلکہ اور تسہیل کی ہمارے لیے آسانی فرمائی کہ اس کے لیے دو ہیلپ دو آپ کے لیے دو اور ہیلپر دیتے ہیں تاکہ اوامر پر عمل کرنا آسان ہو جائے اور نواہی سے بچنا کوئی مشکل نہ رہے. تو اس کے لیے دو ہیلپر کیا ہیں؟ ایک ہے کثرت ذکر اللہ اور دوسرا ہے صحبت اہل اللہ. جو بندہ ذکر اللہ کا اہتمام کرے, اب ذکر اللہ سے مراد سبحان اللہ الحمدللہ کی تسبیح نہیں, یہ تو ہے ہی, لیکن ہر وہ عمل ہر وہ جائز کام جس میں اللہ کی یاد آتی رہے وہ ذکر اللہ میں داخل. اس میں قرآن پاک کی تلاوت بھی ہے جی, اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی ملفوظات کا پڑھنا بھی ہے جن سے اللہ کی طرف دل متوجہ ہو. اس میں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ تو ہے ہی. ہر وہ عمل جس کے ذریعے سے بندہ ذات حق کی یاد سے اپنے دل کو سرشار کرے وہ ذکر اللہ میں داخل. اور دوسرا ہے صحبت اہل اللہ, اللہ والوں کی صحبت اختیار کرنا. اللہ والوں کی صحبت اختیار کرنے سے بندے کے لیے عوامل پر عمل کرنا آسان ہوتا ہے اور نواہی سے بچنا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں رہتا. تو آپ اس کو اس طرح سے سمجھیں جیسے ٹرین کا انجن ڈبوں کو لے کر چلتا ہے ایک خاص راستے پر جس کی دو پٹریاں ہوتی ہیں. ان دونوں پٹری کا صحیح سالم ہونا ضروری ہے, دونوں ٹریک کا صحیح سالم ہونا ضروری ہے,
अगर एक मौजूद हो और दूसरी ना हो तो इंजन डब्बों को लेकर मंजिल पर नहीं पहुंच सकता, या एक सही सालिम हो और दूसरी डैमेज हो तो भी मंजिल पर नहीं पहुंच सकता। इसी तरह से हम अवामिर पर अमल करें और नवाही से इज्तनाब ना करें, नवाही को छोड़ दें, हम कामयाब नहीं हो सकते। हम नवाही पे 100% अमल करें लेकिन अवामिर पर अमल ना करें, हम कामयाब नहीं हो सकते। ये थोड़ा सा इस पर अमल करें, थोड़ा सा उस पर अमल करें, हम कामयाब नहीं हो सकते। 100% अवामिर पर अमल करना और नवाही से बचना हम अपना शेवा बना लें। हम वो काम करेंगे जिसके करने का अल्लाह ने हुक्म दिया, और उन कामों से बचेंगे जिनसे बचने का अल्लाह पाक ने मुझे और आपको हुक्म दिया। जब आज़म बिल जज़्म करके बंदा कदम उठाता है, अल्लाह की रहमतें कदम कदम पर उसके लिए मईन मददगार बनती है। और अवामिर पर अमल करने और नवाही से बचने के लिए तो जो हेल्पर बताए हैं, जो आसान रास्ता, वो ये कि हम जिक्रुल्लाह का एहतमाम करें, हम अपने दिल को अल्लाह की याद से तरोताज़ा रखें, हम अल्लाह को अपने दिल से भुलाएं नहीं, हर लम्हा अल्लाह को याद रखें जी, मैं हरदम अल्लाह की नज़र में हूँ, इस कैफियत के साथ रहे, अल्लाह मुझे देख रहे हैं, अल्लाह मुझे देख रहे हैं, मैं हरदम अल्लाह की नज़र में, इस कैफियत के साथ रहे। नीज अहलुल्लाह की सोहबत को का इंतज़ाम करें, जहाँ अल्लाह वालों की महफिल हो, जहाँ अल्लाह वालों की मजलिस हो उसमें शिरकत करें, उनकी ज़ुबान से निकली हुई बातें सुने, न जाने किस मौके पर किस अल्लाह वाले की ज़ुबान से निकली हुई बात दिल पर असर कर जाए और बंदे की ज़िंदगी संवर जाए। तो कसरत ज़िक्रुल्लाह और सोहबत अहलुल्लाह का जो बंदा एहतमाम करता है, उसको अवामिर पर अमल करना और नवाही से बचना उसके लिए आसान हो जाता है। ये जो सोहबत अहलुल्लाह है, कुरान पाक में अल्लाह पाक ने इसका हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, ऐ ईमान वालों तक़वा इख्तियार करो और सालिहीन के साथ रहो। ऐ ईमान वालों तक़वा इख्तियार करो और सालिहीन की सोहबत इख्तियार करो। अल्लाह ताला चूँकि मेरे और आपके खालिक मालिक हैं, तो अल्लाह जानते हैं कि मेरा और आपका नफ़ा किस में है, लिहाजा वही बात अल्लाह पाक ने फरमाई, एक बच्चा ज़िंदगी भर गाली ना दे ये मुमकिन है, लेकिन गाली देने वालों की सोहबत में रहे और एक दिन भी गाली ना दे ये नामुमकिन है, क्योंकि सोहबत का असर पड़ता है। एक बच्चा ज़िंदगी भर स्मोकिंग ना करे, पान गुटखा तंबाकू इस्तेमाल ना करे, मुमकिन है, लेकिन ऐसे लोगों की सोहबत में रहे जो ये सब चीज़ें इस्तेमाल करते हों फिर ज़िंदगी में एक बार भी इस्तेमाल ना करें, यह नामुमकिन है। सोहबत का असर होता है, और सोहबत का असर इतना ज़बरदस्त है दोस्तों, जानदार तो जानदार, बेजान चीज़ों की सोहबत का असर होता है। मैं एक मिसाल दिया करता हूँ अपना सबक सुनाने के तौर पर, ये जो रेडियो रिपेयर करने वाले, ये साउंड सिस्टम रिपेयर करने वाले होते हैं, इनके यहाँ एक किसी रेडियो में से निकला हुआ मैग्नेट रखा रहता है, पुराना ख़राब मैग्नेट रखा रहता है, उसके ऊपर वो स्क्रू ड्राइवर जिसको पेचकश कहते हैं उर्दू ज़ुबान में, जो लोहे के बने हुए होते हैं, उसके अंदर किसी दूसरे लोहे को चूमने की पकड़ने की सलाहियत नहीं होती, लेकिन वो लोहे के बने हुए पेचकश को वो उस मैग्नेट के ऊपर चिपका के रखते हैं, मकनातीस पे चिपका के रखते हैं, ताकि जब कभी कोई स्क्रू ऐसी जगह खोला जाए जहाँ से वो निकालना मुश्किल हो, हाथ की दो उंगलियों का डालना उसमें मुश्किल हो, तो वो लोहे के स्क्रू ड्राइवर को उधर अंदर पहुंचाते हैं, वो उसको चूम लेता है, शक कर लेता है और बाहर निकाल कर रख देता है। तो हालांकि स्क्रू ड्राइवर लोहे का है और वो स्क्रू वो पेच भी लोहे का है, और लोहा लोहे को चूमता नहीं है, लेकिन चूंकि पेशकश मकनतीस की सोहबत में रहा, उसकी सोहबत में रहने की वजह से इसके अंदर भी मकनतीसियत मुंतकिल हो गई, इसके अंदर भी उसका असर मुंतकिल हो गया। तो जब बेजान लोहा बेजान मकनतीस की सोहबत में रहकर उसकी सोहबत का असर कबूल कर लेता है, तो तड़पता हुआ दिल रखने वाला इंसान तड़पते हुए धड़कते हुए दिल के साथ उसकी सोहबत इख्तियार करे तो उसके अंदर असरात क्यों मुंतकिल नहीं हो। इसलिए दोस्तों, सोहबत सालेह तोरा सालेह कुनत, सोहबत तालेह तोरा तालेह कुनत, अच्छे लोगों की सोहबत तुझे अच्छा बनाएगी
और बुरे लोगों की सोहबत तुझे बुरा बनाए। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चूँकि मुझे और आपको पैदा किया और मेरे और आपके वीक पॉइंट से कमज़ोरियों से अल्लाह वाकिफ़ हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें हिदायत अता फ़रमाई कि मेरे बंदों तुम मेरी मखलूक हो, मैं जानता हूँ तुम्हारी कमज़ोरियाँ क्या हैं, मैं जानता हूँ तुम्हारी ज़रूरतें क्या हैं, लिहाजा तुम नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करो, तख्वा इख्तियार करो, नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करो, उनकी सोहबत इख्तियार करने से तुम्हारे लिए तख्वा हासिल करना आसान हो जाएगा। हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे एक जगह दर्स दे रहे थे, मैं उस बुखारी शरीफ के दर्स में हाजिर था। उन्होंने फरमाया कि एक मौसम के अंदर एक परिंदा मिस्र से कश्मीर में आता है और वो अंडे देकर चला जाता है, और जब यहाँ बर्फ गिरता है तो वहाँ से वो तवज्जो डालता है और अंडे में बच्चा यहाँ पैदा होता है। तो जब एक जानवर की तवज्जो में इतनी तासीर है कि वो इतनी दूर जो चला जाता है और वहाँ से उस पर नज़र रखता है अपने अंडे पर और उसको अपनी तवज्जो में रखता है, तवज्जो से सहता है, यहाँ बच्चा पैदा होता है, तो अल्लाह वालों की नज़र में अगर कोई बंदा रहना सीख जाए तो क्या उनके दिलों के अंदर असरात मुंतकिल नहीं होंगे। मेरे उस्ताद हज़रत मौलाना सैयद ज़ुल्फ़िकार साहब रहमतुल्लाह अलैह ओरिजिनल सादात में से थे, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजर नसब से थे, इंतकाल फरमाएंगे अल्लाह ताला उनके कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। तो गुजरात में ज़िला सूरत के अंदर एक गांव है जिसमें मैं रहता हूँ, इसके अंदर इदारा है बड़ा दारुल फलाह इदारे, और उसके अंदर वो पढ़ाते थे, स्टाफ क्वार्टर में रहते थे। तो किसी किसान ने केले की बड़ी लूम, केले का पूरा गुच्छा हज़रत को गिफ्ट पेश किया, किसान आदमी था, फार्मर था, कि हज़रत ये आपको हदिया है। कह रहे भाई इतने सारे केले का मैं क्या करूँगा, कि हज़रत ये तो धीरे धीरे पकते रहेंगे, आप बहुत दिनों तक इस्तेमाल करें, अल्लाह पाक ने हमें नेमत अता फरमाई, हमने आपको यह हदिया दिया, कबूल फरमा। कहा ये कैसे पकेंगे, बस इनको कहीं किसी जगह पर छत में हैंग कर दें, किसी कपड़े से ढाँक दें, कि धीरे धीरे पकते रहेंगे और आप इस्तेमाल करते रहें। हज़रत ने एक हुक के अंदर उनको लटका दिया और कपड़े से ढक दिया। तो दो तीन दिन के बाद हज़रत जब वज़ू करने के लिए जाते हैं तो वो गुच्छा रास्ते में लटका हुआ था घर के अंदर, तो वो ज़रा देखते हुए जाते, वज़ू करते हुए भी, करने के लिए जब जाते तब भी देख के जाते, और जब वज़ू करके आते तब भी देखते कि हो सकता है इतनी देर में पक गया हो कोई। लेकिन कहा चार पाँच दिन हो गए, केलों ने गोया कसम खा ली थी कि हमें पकना नहीं, अब वो हरे केले बिल्कुल, अब वो काले होने शुरू हो गए। तो कहा कि उस आदमी ने, अल्लाह के बंदे ने, अगर इनको बेच दिया होता तो दो पैसे मिल जाते, अगर बेच दिया होता तो दो पैसे मिल जाते, अब ये मेरे यहाँ देकर गए हैं, ये पक भी नहीं रहे हैं जी और ख़राब होने शुरू हो गए, क्या फ़ायदा हुआ, किसी मोमिन का माल ज़ाया हो जाएगा, हमारे काम भी नहीं आए और उनका इसका अजर भी नहीं मिलेगा इसलिए कि हमने इस्तेमाल नहीं किया। खैर, हज़रत ने अपने खादिम को बाज़ार भेजा कि बाज़ार में जो शख्स केले फरोख करता है उससे उसका नुस्खा मालूम करके आए कि केले कैसे पकते हैं। अब उनका खादिम वो केले की दुकान पर गया, केले वाले की, और कहा कि केले कैसे पकाए जाते हैं। उसने पूछा क्यों, वो ये समझा कि कोई नया व्यापारी आ रहा है बाज़ार में केले का कारोबार करने वाला जो मुझे नुकसान पहुँचाएगा। तो कहा असल में हज़रत के यहाँ, हज़रत उस्ताद के यहाँ किसी ने केले की पूरी लूम हदिया पेश की है, अब वो ऐसा लग रहा है जैसे ख़राब हो जाएंगे, काफ़ी दिन से रखे थे, तो आप कैसे पकाते हैं इसलिए हज़रत ने मुझे भेजा है ताकि मैं आपसे तरतीब मालूम करूँ। उन्होंने कहा कि आप शाम को आना। खैर, वो बच्चा शाम को असर के बाद गया तो उन्होंने एक पुड़िया दी छोटी सी और कहा जाओ वो केले की जो लूम है उसके बीच में इस पुड़िया को रख देना रात को, और सुबह को सब पके हुए मिलेंगे। खैर, उन्होंने पुड़िया रख दी। अब हज़रत ने फजर की नमाज के लिए जो वज़ू के लिए गए वज़ू खाने, उसको जो देखा तो सारे के सारे केले गोया मुस्कुरा रहे थे, सारे पीले हो गए। हज़रत बड़े खुश हुए, फरमाने लगे मेरा नुकसान तो बहुत सारा हो गया, इसलिए कि मैं तो ये चाह रहा था कि कई महीने तक ये चलते, एक एक दो दो करके मैं खाया करता, अब ये तो एक साथ पक गए, अब मुझे सब दाएँ बाएँ पड़ोसियों को, हमसायों को, इनको भेजना पड़ेगा, वरना ख़राब हो जाएंगे, तो मेरा नुकसान तो हो गया बहुत,
लेकिन मुझे एक बहुत बड़ा एक मेरा मसला हल हो गया, और वो ये कि जब एक छोटी सी पुड़िया अपनी सोहबत में रहने वाले केलों को पका सकती है, तो एक अल्लाह का वली अपनी सोहबत में बैठने वालों को दिलों को क्यों नहीं गरमा सकता। बहरहाल दोस्तों, अब कोई नबी आने वाला नहीं है, लेकिन विलायत का रास्ता खुला हुआ है। नबूवत का दरवाज़ा बंद हो चुका, लेकिन विलायत का रास्ता खुला हुआ है। और विलायत के लिए जी न मर्द होना शर्त है, न औरत होना शर्त है, न जवान होना शर्त है, न बूढ़ा होना शर्त है। एक बच्चा भी वली बन सकता है, एक जवान भी वली बन सकता है, एक बूढ़ा भी वली बन सकता है, एक औरत भी वली बन सकती है। और जब विलायत का रास्ता खुला हुआ है, तो अल्लाह पाक ने जो उसके लिए गाइडलाइन बनाई, हमें चाहिए कि हम उनको फॉलो करें। तो अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकुनू सादिकीन, ए ईमान वालों तक़वा इख्तियार करो और सालिहीन की सोहबत इख्तियार करो। जब आप उनकी नज़र में रहोगे, जब उनके दाएं बाएं रहोगे, जब उनकी बातों को आप सुनोगे, तो आपका दिल अल्लाह की मोहब्बत से गर्माता रहेगा। आज जो हमारे दिल दोस्तों ठंडे हो चुके हैं, हमारे दिल जो बिल्कुल उजड़ चुके हैं, वैरान हो चुके हैं, वजह उसकी यह है कि हमने इन दिलों को आबाद करने के लिए जिन महफिलों में हमें शरीक होना था, जिन मजलिसों में हमें बैठना था, जिनकी बातों को हमें सुनना था, उनकी तो बातें सुन नहीं रही। जिसको देखो इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, जिसको देखो फेसबुक से जुड़ा हुआ है, जिसको देखो जी वो इंटरनेट की खुराफात से वाबस्ता हुआ है, न ये देख रहा है कि इसमें हक क्या है और बातिल क्या है, और किसको सुनना चाहिए और किसको नहीं सुनना चाहिए, हमें कुछ पता नहीं है। कच्चे पक्के नौजवान बच्चे वो जिसको देख रहे हैं, जहाँ देखी भली सूरत मचल बैठे कि ये लेंगे। ये हाल हो चुका है, नतीजा ये हो रहा है, अकायद ख़राब होते जा रहे हैं, इबादत चौपट होती जा रही हैं, मामला चौपट होते जा रहे हैं, जवानी ज़ाय होती जा रही है, औकात ज़ाय होते जा रहे हैं। फूल जैसी जवानी रखने वाले नौजवान बच्चे इंटरनेट पर रात और दिन लगे रहते हैं। जी सारी दुनिया रात को सोती है और सुबह को उठती है, और ये नौजवान बच्चे रातों को जागते हैं, और फजर की जब अजान होती है तब इनकी जो है रात की इब्तदा होती है, उस वक्त इनकी नींद की इब्तदा होती है। मेरे भाइयों, हमने बहुत कुछ लुटा दिया, हमने बहुत कुछ दांव पे लगा दिया, अब हमें चाहिए कि हम अपने आप को लुटने से बचाएं, अपने आप को ज़ाय होने से बचाएं। ज़िंदगी का बहुत कीमती सरमाया, ज़िंदगी के बहुत कीमती अय्याम, हीरे और जवाहरात से ज़्यादा कीमती जी लम्हात ज़िंदगी हमारे ज़ाय हो गए। हो रही है उम्र मिसले बर्फ़ कम, रफ्ता रफ्ता चुपके चुपके दम बदम। जिस तरह एक बर्फ़ बेचने वाला जी बर्फ़ की सील खरीद के लाता है, उसके टुकड़े टुकड़े करके रखता है और सदा लगाता है कि भाइयों बर्फ़ ले लो, बर्फ़ ले लो, दो जो उसने चुस्ती और चाबुक दस्ती के साथ जितना बर्फ़ बेच दिया, वह यूँ समझो कि उसने अपने सरमाए को कैश कर लिया। बर्फ़ बेच कर अपने सरमाए को कैश कर लिया, और जितना बर्फ़ उसने नहीं बेचा या बेचने में उसने सुस्ती की, गफलत की, वो बर्फ़ पिघल गया और शोर भी नहीं किया और आवाज़ भी नहीं की और पता भी नहीं चला और वह हाथों से निकल गया। मेरे और आपके लम्हात ज़िंदगी हीरे जवाहरात से ज़्यादा कीमती टुकड़े हैं। एक एक लम्हा, एक एक घंटा, एक एक मिनट, एक एक सुबह, एक एक शाम, एक एक दिन, एक एक हफ्ता और महीना और साल, ये हमारा बहुत कीमती सरमाया है। ज़िंदगी का कीमती हिस्सा दोस्तों गफलतों में गुजरता जा रहा है, नहीं पता ज़िंदगी की शाम किस गली में होगी और कहाँ होगी। कलमा भी नसीब होता है कि नहीं होता, कफन दफन भी मुकद्दर होता है कि नहीं होता। दोस्तों हमें अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर वक्त गुजारना चाहिए। बहुत कुछ हमने अपने दाव पे लगा दिया, बहुत कुछ ज़ाया हो चुका, अब जो कुछ ज़िंदगी का सरमाया बचा है उसको ज़ाया होने से बचा लें। और अल्लाह पाक ने जो हमें अहकाम दिए हैं, हम उन अहकाम पर अमल करें। जिन चीज़ों से अल्लाह पाक ने मना फरमाया है, हम उन चीज़ों से बचें। एक डॉक्टर जिन चीज़ों के करने के लिए कहता है हम शौक़ से उनको करते हैं, और जिन चीज़ों से बचने के लिए कहता है जी हम हिम्मत करके उनसे बचते हैं। अल्लाह पाक हमें सेहत की नेमत से नवाजते हैं, उनकी बातों पर अमल करके सेहत की नेमत से नवाजते हैं। अफसोस अल्लाह ताला हमारे खालिक व मालिक हैं, हमारे नफ़े नुकसान से वाकिफ़ हैं, लेकिन अफसोस की बात है प्यारे रब की बात को हम नहीं मान, प्यारे रब की बात को हम नहीं सुन रहे। एक अल्लाह के वली को अल्लाह अपने वली को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्हाम किया, ए मेरे बंदे जब इंसान गुनाह करते हैं तो उन तमाम खिड़की और दरवाज़ों को बंद कर लेते हैं
جن سے انسان ان کو دیکھتے ہیں۔ تو اللہ پاک نے اپنے ایک ولی کو الہام کیا، اے میرے بندے، جب تم گناہ کرتے ہو تو ان دروازے اور کھڑکیوں کو بند کر دیتے ہو جن سے انسان تمہیں دیکھتا ہے، لیکن اس کھڑکی اور دروازے کو بند کرنے کی فکر نہیں کرتے جس سے میں تمہیں دیکھتا ہوں۔ کیا تم اپنی طرف دیکھنے والوں میں سب سے کمزور اور سب سے چھوٹا مجھے سمجھتے ہو؟ میرے بھائیو، اللہ رب العزت نے اپنے ولی کو یہ پیغام دے کر ہم تمام کو الرٹ کر دیا، ہم اپنے رب کو رب جانیں اور اپنے رب کو خالق و مالک جانیں اور اس کی پکڑ سے ڈریں اور ہمیشہ اس کی پناہ میں رہنا سیکھیں، ہمیشہ اس کی پناہ حاصل کرنا سیکھیں۔ جب ان کیفیات کے ساتھ ہم زندگی گزاریں گے انشاءاللہ ہماری جلوتیں اور ہماری خلوتیں اچھی ہو جائیں۔ آج ہمارا حال یہ ہے، ہم جلوت کے پارسا اور خلوت کے پاپی ہیں، مخلوق کے سامنے نیک بنے پھرتے ہیں اور تنہائیوں میں شیطان کو شرما دینے والے کاموں کا ارتکاب کرتے ہیں۔ جہاں دروازہ بند ہوا اور ہم نے اپنے دروازے گناہ کے کھول لیے، ہم نے انٹرنیٹ کھول لیا، اپنا سیل فون کھول لیا اور ایسے ایسے کارنامے انجام دیتے ہیں جس سے شیطان کو بھی شرم آتی ہوگی۔ میرے بھائیو، ڈرنے کا مقام ہے، اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہیں، جس وقت ہم کوئی گناہ کی چیز دیکھ رہے ہیں، جس وقت ہم گناہ کا کوئی کام کر رہے ہیں، اسی وقت اللہ تعالیٰ موت کے فرشتوں کو بھیجے اور وہ ہماری روح کو قبض کر لے، پھر پتہ نہیں ہمارا خاتمہ کفر پر ہوتا ہے یا ایمان پر ہوتا ہے۔ دوستو، زندگی کا قیمتی سرمایہ ہمارے ہاتھوں سے لٹ گیا، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، یوں ہی زندگی تمام ہوتی ہے۔ وقت طلوع دیکھا، وقت غروب دیکھا، اب فکر آخرت ہے، دنیا کو خوب دیکھا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے لیے ہمارے لیے ایک رہنما اصول بنا دیے، اور وہ رہنما اصول میں کیا ہے کہ ہم عوامر پر عمل کریں اور نواہی سے بچیں، جن کاموں کو کرنے کے لیے کہا ہے محبتوں کے ساتھ ان کریں۔ نماز پڑھنے کا حکم دیا تو زور پڑے میں مسجد میں نہیں، شوق سے اور محبتوں کے ساتھ آئیں، میں اپنے رب کے سامنے حاضری لگوانے کے لیے جا رہا ہوں، اور جب مسجد میں آئیں تو اللہ سے گفتگو کرتے ہوئے آئیں، دل ہی دل میں اللہ سے بات کرتے ہوئے آئیں اور کہیں پیارے اللہ، ہزاروں اور لاکھوں کی مجمع سے آپ نے میرا انتخاب کیا اپنے گھر کی طرف آنے کے لیے، اللہ میں خود آ نہیں رہا، آپ مجھے بلا رہے ہیں، جی آپ مجھے بلا رہے ہیں، اور پیارے اللہ، جب میں کسی اپنے دوست امیر کبیر کے دروازے پہ جاتا ہوں تو پھر میں خالی ہاتھ نہیں لوٹا کرتا، بلکہ میرا دل خوشیوں سے بھرا رہتا ہے اور میری جیب ہدیہ اور تحفے سے بھری ہوتی ہے، اس لیے کہ میں امیر کبیر دوست سے مل کر آتا ہوں۔ پیارے اللہ، آپ سے بڑا بھی کوئی امیر ہو سکتا ہے؟ آپ میرے خالق و مالک ہیں، میں آپ کے دروازے پہ آ رہا ہوں، یا اللہ وہ نعمتیں مجھے عطا فرما دیجئے جو دنیا کے خزانوں میں نہیں، اللہ اپنی محبت دے دیجئے، اپنی معرفت دے دیجئے، اپنا قرب دے دیجئے، اپنی ولایت دے دیجئے، اپنا تعلق دے دیجئے، اپنا شوق دے دیجئے، یہ چیز مانگتے ہوئے ہم اللہ کے دربار میں آئیں۔ جی تو نماز پڑھیں شوق کے ساتھ، رمضان کے روزے رکھیں زور پڑے پہ نہیں، پریشان ہو کے نہیں، فخر و فاقے کی وجہ سے نہیں، بلکہ محبتوں کے ساتھ اس مجاہدے کو برداشت کریں۔ زکات دیں، اس کو ٹیکس نہ سمجھیں، زور پڑے پہ زکات نہ دیں، بلکہ محبتوں کے ساتھ، میرے اللہ نے ڈھیر سارا مال مجھے دیا، تھوڑا سا اللہ پاک مجھ سے مطالبہ کر رہے ہیں اور وہ بھی مجھے واپس لوٹانے والے ہیں نفع کے ساتھ، لہذا محبتوں کے ساتھ اس کو دیں۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے کرنے کے کام کہے ہیں، جن کو عوامر کہتے ہیں، محبتوں کے ساتھ ان عوامر پر عمل کریں، کریں گے نا انشاءاللہ، اور نواہی کے ساتھ، نواہی سے بچیں اور اللہ تعالیٰ سے جی اس کی توفیق مانگے۔ میرے پیارے اللہ، میرے لیے بچنا مشکل ہے، آپ کے لیے بچانا آسان ہے، اللہ جی آپ بچا لیجیے، اللہ جی میں نہیں بچ سکتا، آپ مجھے بچا لیجیے، اور اس طرح سے کہیں جیسے چھوٹا سا منا جب نالی پہ جب راستے میں چلتا ہے اور کئی بڑی سی نالی آ جاتی ہے اور باپ کود جاتا ہے، اس طرف چلا جاتا ہے، بچہ کہتا ہے ابو مجھ سے کودا نہیں جا رہا، ابو مجھ سے کودا نہیں جا رہا، باپ کہتا بیٹا ہمت کرو، نہیں ابو میں گر جاؤں گا، ابو میں گر جاؤں گا، پھر باپ ریٹرن آتا ہے، ریورس آتا ہے اور بچے کو گود میں اٹھاتا ہے، جمپ لگاتا ہے، اس پار چلا جاتا ہے، جی بچہ خوش ہوتا ہے۔ میرے پیارے اللہ، میرے اور آپ کے درمیان میں بڑی کھائی ہے، اللہ نفس و شیطان مجھے اس میں گرا دیں گے، اللہ جی آپ گود اٹھا لیجیے، اللہ جی آپ بچا لیجیے، اللہ جی آپ گود اٹھا لیجیے، اللہ میرے لیے کودنا مشکل ہے،
मेरे लिए ये रास्ता अवर करना मुश्किल है, अल्लाह आपके लिए अवर कराना आसान है, अल्लाह जी आप आसानी से अवर करा दी। तो जब हम नवाही से बचने के लिए अल्लाह से तौफीक मांगेंगे, अल्लाह से मुनाजात करेंगे, अल्लाह से दुआएं करेंगे, कोशिशें करेंगे, हिम्मतें करेंगे, अल्लाह पाक की मदद हमारा सहारा बन जाएगी दोस्त। तो करेंगे ना इंशाल्लाह दोस्त। अल्लाह ताला से दिल से दुआ है, प्यारे अल्लाह हम सब को ऐसा बना दीजिए कि हम आपको पसंद आ जाएं। मेरे प्यारे अल्लाह, इस मजमे के अंदर कैसे फूल जैसी जवानी रखने वाले नौजवान बच्चे बैठे हुए हैं, आज तो गर्म खून भी अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने के लिए तैयार बैठा है। अल्लाह ताला हम सब को ऐसा बना दे हम अल्लाह को पसंद आ जाएं। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आने से पहले पता चला कि कुछ हजरात तौबा ताइब होकर सच्ची सुच्ची ज़िंदगी, साफ सुथरी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो मैं आपको कलमात पढ़ाता हूँ। मेरे पीछे पीछे ज़िंदगी बदलने के इरादे से, सच्ची सच्ची तौबा की नीयत से ये कलमात मेरे पीछे पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। आमनतु बिल्लाहि कमा हुआ बिअस्माइहि व सिफ़ातिहि व क़बिलतु जमीअ अहकामिहि इक़रारन बिल्लिसान व तस्दीक़न بالقلب وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين। अल्लाह का शुक्र, ये कलमात पढ़ने के बाद तौबा ताइब हो गए। अल्लाह ताला इस तौबा को कबूल फरमाए। हल्के फल्के मामूलात हैं, एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की, एक दुरूद शरीफ की, एक तीसरे कलमे की सुबह शाम पढ़ें। इसके अलावा कम से कम पाव पारा कुरान पाक की तिलावत करें, पांच वक्त की नमाजों का अहतमाम करें, आगे पीछे की सुन्नतों के अहतमाम के साथ। नीज अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ न पहुँचाएँ। हुकूकुल्लाह और हुकूकुल्लिबाद जो हमारे ज़िम्मे बाकी हैं, मसलन ज़िंदगी की नमाज़ें फौत हो गई, क़ज़ा हो गई, बाकी हैं, रोज़े बाकी हैं, इसी तरह से बहुत से मामले हुकूकुल्लिबाद हैं, किसी का चुरा रखा है, छुपा रखा है, दबा रखा है, देने का नाम नहीं ले रहे, उन तमाम की एक डायरी बना लें, एक सफ़ा बना लें, उसका नक्शा तैयार कर लें। ज़िंदगी की रोज़ाना की नमाज के साथ माजी की एक नमाज भी, फौतशुदा नमाज भी उसके साथ अदा करने की कोशिश करें, तो रोज़ाना पाँच नमाजें अदा हो जाया करेंगी। इसी तरह जो मामलात हैं हमारे बंदों के साथ, उनको साफ़ सुथरा करने का पुख्ता अज़्म और इरादा कर लें, तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह दुनिया से जनाजा उठने से पहले न कोई दुनिया में दामन पकड़ने वाला रहेगा और न मैदान महशर में कोई दामन पकड़ने वाला रहेगा। मामलात इंशाअल्लाह साफ़ सुथरे हो जाएंगे। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआ।